Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, my dear all students. I hope that you all are fine. Alhamdulillah. It's English period now for class 3 and students, today we are going to start our new lesson from our textbook. I hope that you all have it with you. Very good. So before we open it, let's recite dua. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma. Ameen summa ameen. So students, we are starting our new lesson. Here is our lesson and it's Tom sore toe. Yes, it means, sore means very painful, and toe is a part of body and Tom's is a boy. So that it is a story about Tom sore toe. Let's read the story so we can get the idea that what is the detail of this story. So let's start. Here is page number 50 and I am going to start reading. Tom Sawyer was unhappy. It was 7 o'clock on Monday. He wished he could stay at home, but there was nothing wrong with him. Suddenly he discovered something. One of his teeth was loose. He was about to start groaning. When he remembered something, if he complained about a bad tooth, his aunt would pull it out. That would hurt. No, that would not work. Then he found a sore toe, a good excuse. Now, what is there in this paragraph? A boy whose name was Tom Sawyer. He was unhappy one morning because he didn't want to go to school. So what he decided is, he thought about it, that what he should do. Then he discovered an idea that his one tooth was loose, so he should ask his aunt. That it is hurting and he should start groaning, yani ke making noise in pain, yani groaning ka matlab hota hai ki shor machana. To wo sochta hai ki main shor macha ke bataun ki mere teeth mein dard hai, fir usko yaad aata hai ki agar maine bataya to meri aunty to mere teeth bahar nikal dengi. Okay, ye kaam nahi karega, main dusra excuse sochta hu. Then he thought another excuse. Aur excuse kya tha? Ki wo apna sore toe, yani ki uske toe mein bahut zyada dard ho raha hai, wo ye excuse sochta hai. Then what happened? He lay in the bed groaning loudly. Sid woke up. वो अपने बेड में सो रहा होता है और एकदम जोर जोर से चीखने लग जाता है दर्द से, और उसके साथ सिड सो रहा होता है. सिड जो है वो उठता है. What's the matter, Tom? वो टॉम से पूछते हैं क्या हुआ है. उस सिड, डोंट टच मी, ग्रॉन टॉम. टॉम ने कहा कि मुझे सिड, मुझे हाथ मत लगाओ, मुझे बहुत दर्द हो रहा है. देन वट हैपेंड नेक्स्ट, मूव ऑन पेज नंबर 51. What's the matter, Tom? I must call auntie. So, Sid कहते हैं कि तुम्हारे साथ क्या मसला है, मुझे आंटी को बुलाना चाहिए. Don't call anybody. It all be over soon. वो कहते हैं कि किसी को भी नहीं बुलाओ क्योंकि जल्दी खत्म होने वाला है. In this sentence, he meant to say that he is dying soon. What a funny. But I must don't groan like that, Tom. It's terrible. Sid कहते कि अच्छा तुम इस तरह से चीखो मत, ये बहुत बुरा लग रहा है. I forgive you all the bad things you have done to me, Sid. Said Tom, still groaning. इस टॉम जब वो चीखते हुए उससे कहते हैं कि तुमने मेरे साथ जो कुछ भी बुरा किया, मैं तुम्हें माफ करता हूँ. ओ टॉम टॉम प्लीज डोंट डाई. सिड उसको कहते हैं टॉम प्लीज मरो नहीं. सिड रैन डाउनस्टेयर्स एंड शाउटेड, ओ आंट पॉली, टॉम्स डाइंग. सिट क्या करते है, जल्दी से नीचे जाते हैं और आंट पॉली जो उनकी आंटी होती है उनको कहते हैं कि टॉम जो है वो मर रहा है. डाइंग, यस, कम क्विकली. वो उसकी आंटी कहती है क्या वो मर रहा है. वो कहते हैं यस. वो कहते हैं जल्दी आओ. डोंट बी सिली, आई डोंट बिलीव इट. आंटी कहती है कि बेवकूफ मत बनो, मुझे इस पे यकीन नहीं आ रहा. बट शी रैन अपस्टेयर्स विद सिड एंड मैरी क्लोज बिहाइंड हर. वो जल्दी से ऊपर भागती है सिड और मैरी के साथ. टॉम what's the matter with you, she said. टॉम, वो आंटी जो है वो टॉम से पूछे क्या मसला हो गया है. ओ आंटी, इट्स माई सोर टो, इट्स डेड. उन्होंने क्या, उसने क्या कहा कि ये मेरी सोर टो है, यानी कि बहुत दर्द हो रहा है मेरे टो में और ये बिल्कुल खत्म हो गई है. ओ टॉम, व्हाट अ फ्राइट यू गेव मी. नाउ स्टॉप दिस नॉइज एंड गेट आउट ऑफ द बेड. वो टॉम से कहती है बंद करो ये ड्रामेबाजियां और अब तुम शोर मचाना बंद करो, जल्दी से बेड से बाहर आओ. आंट पॉली, इट सीम डेड एंड इट हर्ट सो मच that I even forgot about my sore tooth, replied Tom.
उसने क्या कहा कि जब उसको पता चला कि आंटी तो उसकी बात की यकीन नहीं कर रही, तो वो कहता है कि टॉम कहता है कि मेरी जो टो है उसमें इतना दर्द हो रहा है कि मैं जो अपने लूज टीथ का दर्द भी भूल गया। योर टूथ, व्हाट्स द मैटर विद योर टूथ? फिर आंटी उससे पूछते हैं, अब तुम्हारे टूथ के साथ क्या मसला है? इट्स लूज एंड इट हर्ट्स। टॉम कहता है वो लूज है और उसमें बहुत दर्द हो रहा है। ओपन योर माउथ एंड लेट मी सी, सैड हिज आंट। आंटी कहती है कि अपना मुंह खोलो और मुझे देखने दो। यस देयर इज अ लूज वन देयर बट यू आर नॉट गोइंग टू डाई बिकॉज ऑफ दैट। मैरी गेट मी अ सिल्क थ्रेड एंड अ पीस ऑफ कोल फ्रॉम द किचन फायर। वो उससे क्या कहती है कि वो मैरी से कहती है जो उसके साथ खड़ी होती है, उसके से कहती है कि तुम जाती है किचन से एक सिल्क का थ्रेड और एक पीस ऑफ कोल लेके आओ, यानी कि अ हार्ड ब्लैक रॉक दैट कैन बी बर्न। आपने कोल देखा होगा ना जो हम बारबेक्यू में यूज करते हैं, इट इज दैट कोल। ओ प्लीज आंटी डोंट पुल इट आउट। टॉम जो है वो कहते हैं प्लीज आंटी इसको बाहर मत निकालेगा। इट डज नॉट हर्ट एनी मोर। प्लीज डोंट आंटी, आई डोंट वॉन्ट टू स्टे एट होम फ्रॉम स्कूल। अब टॉम के मुंह से सच बाहर आ जाता है। वो कहते हैं कि मेरे टीथ में दर्द नहीं और आप मेरे साथ ऐसा नहीं करें, मैं घर पे रहना नहीं चाहता, मैं स्कूल जाऊंगा। नाउ लेट्स सी व्हाट हैपेंड नेक्स्ट, लेट्स मूव ऑन टू पेज नंबर 52। So here on page number 52, you can see a picture. He is Tom, she is Auntie Polly, and he is Sid, and she is Mary. And this scene, you can imagine that what is the scene about? As we are reading in the on the previous page, that its tooth was hurting. So Auntie, what the Auntie is going to do with thread and coal, we will read in the given paragraph. So let's move on. Oh, so that's why you were making such a noise. You thought you would be able to stay at home from school. You are a bad boy, Tom. वे आंटी कहती है अच्छा तुम इसलिए शोर मचा रहे थे, इसका मतलब है कि तुम जो है वो तुम ये समझ रहे थे कि मैं घर पे रहूंगा बहाने करके, तुम बहुत बैड बॉय हो टॉम। By this time, Mary had returned. The old lady tied one end of the thread of Tom's tooth and the other end to the bedpost. अब ये थोड़ी देर में क्या हुआ, मैरी वापस आई, वो दोनों चीजें लेके जो आंटी ने मंगाई थी। फिर आंटी ने क्या किया, देखो यू कैन सी इन द पिक्चर, थ्रेड का एक कॉर्नर जो है वो बेड से बांध दिया और दूसरा कॉर्नर जो है वो उसकी टीथ से बांध दिया। नाउ सी व्हाट हैपेंड, शी टुक द